करो। करो। ऐसे घुसाते हैं। या वेरी गुड, आपको तो आ गया बेटा। वेरी गुड। वाओ, कैसा लग रहा है बेटा आपको? देखिए यहाँ फ्लावर हुआ है, काउंट करिए तो कितना फ्लावर है। 1 2 3 4 5 6 7 8 40 फ्लावर, वेरी गुड। इधर भी है बेटा, इधर काउंट कीजिए, इधर काउंट कीजिए। 7। कट लिया। कौन कौन सा कलर है बताइए। हो गया, वेरी गुड। हाँ ले लो एक तुलसी पत्ता। यही तो तुलसी पत्ता। क्लिपिंग करो, क्लिपिंग करके लेना चाहिए। 1 ले लो। कीजिए, हैंड वॉश करके धो के खाना चाहिए ना बेटा। चलो खा लीजिए। आपने खाया? मैं खा ली पहले ही। क्या होता है तुलसी पत्ता खाने से? ठीक हो जाता है, बुखार ठीक हो जाता है।
ठीक हो जाती है। हाँ, खांसी सर्दी बुखार ठीक हो जाता है। वेरी गुड। क्या हो गया डुगू? डुगू छोड़ दो बेटा, ऐसा नहीं करो, तो गला में लग जाएगा बिट्टू। देखो डर से भाग गया वो। कौन सा फ्लावर है? Come here. Again, बाबू। चल रहा है बेटा। नहीं बैठ पाऊंगी। कुछ खाइए थोड़ा। लो डुगू, टान के ले चलो दीदी को। टाना डुगू। ठीक है, ऐसे टानो, ऐसे टानो, टानो। मम्मा से बात नहीं करनी है। चलो ले चलो डुगू बाबू को। डुगू लेके आओ। देखो इधर, तुम थोड़ा बड़ा हो जाओ तब करना। आपको चलाना है, डुगू को चलाना है। डुगू को चलाना है, चलाओ। डुगू को चलाना है गाड़ी। हमको चलाने ही नहीं दे रहा, देखो ना बेटा। बोल रहा मैं चलाऊंगी। नहीं मारो, वो खुद बोल रहा चलाने दो। देखो कैसा कहते कि तान के लाएगा आपको। चलो आ जाओ डुगू, लेके आओ बाबू को, लेके आओ डुगू। नहीं ले जाएगा, अब मैं ले जाऊंगा। छोड़ दो मैं ले जाऊंगा, आप मत ले जाओ। देखिए हमको ले जाने ही नहीं दे रहा ये डुगू। बदमाशी नहीं, छोड़ो। देखो वो बोल रहा खुद ले जाएगा आपको। ये क्या, रुको घुमा देता हूँ। चलो ले चलो दीदी को, ले चलो देखो, ले चलो। देख बाबू इधर, अब देख इधर। डुगू ले चलो, आ जाओ डुगू, कम हियर। छोड़ जाऊंगी, हटो हटो। क्या तुमको ले जाना डुगू? लो ले जाओ। देखो बेटा आपको ले जाएगा वो, कैसे ले जाता है। रुक जा रहा है। चलो